हे गाइस, वेलकम बैक माय चैनल। तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ काढ़े की रेसिपी। तो गाइस, आजकल का मौसम ऐसा चल रहा है कि कभी गर्मी लग रही है, कभी ठंडी, इससे सब लोगों की तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। कभी किसी को कोल्ड हो जाता है या फीवर, तो इसलिए ये काढ़ा बहुत हेल्प करेगा उसमें। एक्चुअली मुझे भी कोल्ड हो गया, तो मैंने अपने लिए बनाया, तो मैं सोची कि ये रेसिपी आपसे भी शेयर करूँ। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये मैंने लिया है चाय पत्ती, अजवाइन, तेज पत्ता, ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर, ये लौंग, इन दोनों को मैंने क्रश कर लिया है, कूट लिया अच्छे से। और ये पानी गर्म हो रहा है, इसमें हम पहले चाय पत्ती डालेंगे। इसके बाद ये अजवाइन, तेज पत्ता, काली मिर्च पाउडर और लौंग, तो अच्छे से मिला लेंगे। गैस चालू है। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक की क्वांटिटी थोड़ी सी, और इसमें ऐड करेंगे चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो गाइस, ये रेडी हो गया है हमारा काढ़ा, ये रेडी हो गया है। सो गाइस, आपको ये वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं, और अच्छी लगी तो लाइक कर दें। चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय।